अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, आज है 31 अगस्त 2025 और ये है दरिया सतलुज की ताज़ा सूरत हाल। इस वक्त जो है दरिया हेड सलाम के ऊपर दरिया सतलुज में बहुत ज़्यादा पानी गुजरा है हेड सलाम के पास से। ये जो वीडियो है इस वक्त ये रिकॉर्ड हो रही है दरिया सतलुज की हेड सलाम के ब्रिज के पास। तो यहाँ पे देखें कितना तेज़ी के साथ पानी जो है गुजर रहा है। बहुत ज़्यादा मकदार में पानी जो है वो बहावलपुर की तरफ यहाँ से रवाना है हेड सैफल की तरफ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, मज़ीद अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये देखें, आज तमाम दर्रे जो हैं हेड इस्लाम के ओपन कर दिए गए हैं। बहुत ही ज़्यादा पानी यहाँ से गुजर रहा है, बहुत ज़्यादा मकदार में और बहुत ज़्यादा इसकी स्पीड है। वीडियो में इसकी स्पीड रिकॉर्ड कम हो रही है, लेकिन एक्चुअली इसकी स्पीड जो है पानी की बहुत ज़्यादा है और ये बहुत ज़्यादा मकदार में पानी यहाँ से ट्रैवल कर रहा है और इससे बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पे तबाही भी फैल रही है। अगर हम बात करें हेड सैफल की, तो उससे अगला इलाका जो है बहावलपुर तक का इलाका हेड सैफल से, और हेड सैफल से हेड असलाम तक का इलाका जो है वो इसमें काफ़ी फसलें ज़ेरे आब आ चुकी हैं और बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ रहा है लोगों को। और यहाँ पर जो सिचुएशन है हेड इस्लाम के ऊपर यहाँ पे कंट्रोल्ड है, लेकिन इससे अगला इलाका और इससे पीछे हेड गंडा सिंह का इलाका जो है उसमें जो फसली नुकसान है वो बहुत ज़्यादा हुआ है। बहुत ज़्यादा लोगों की फसलें जो हैं वो ज़ेरे आब आई हैं इसमें, और बहुत ज़्यादा देहात भी जो है वो ज़ेरे आब आ चुके हैं। और इसमें यहाँ पे मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसमें ख़ास बात अगर आप देखें तो एक तरफ से पानी जा रहा है और यहाँ पे देखें तो एक तरफ से पानी वापस आ रहा है। इसलिए मैं यहाँ से वीडियो बनाने के लिए रुका हूँ कि ये किस तरह से है, कितनी तेज़ी के साथ पानी जा रहा है और यहाँ से वापस आके फिर घूम के जा रहा है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह, अपना ख्याल रखिएगा।